हेलो दोस्तों, आप सभी को फिर से मेरा एक बार नमस्कार। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के थ्रू आपको एक डीजे स्पीकर रिपेयर करके दिखाएंगे। क्या क्या प्रोसेस होती हैं एक स्पीकर को रिपेयर करने में, सारे प्रोसेस हम आपको यहाँ पे बताएंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पे अच्छे तरह से कॉइल को फिट करेंगे। कॉइल को फिट करने के बाद हम सॉल्यूशन को अच्छे से यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो देखिए कैसे अप्लाई करते हैं। ये देखिए, पहले हमने यहाँ रेड वाला सॉल्यूशन को अप्लाई किया, फिर उसके बाद यहाँ पर अच्छी तरीके से दूसरा सॉल्यूशन अप्लाई करेंगे। फिर यहाँ पर हम लोग स्पाइडर यहाँ लगाएंगे। दोस्तों देखिए, बहुत ही प्यार से धीरे धीरे हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। और फिर यहाँ पे देखिए, स्पाइडर को अच्छे से लगाने के बाद, क्योंकि दोस्तों जब स्पीकर पंच करता है, अच्छे से बजता है, तो सारा जोर स्पाइडर पे ही रहता है। फिर दोस्तों यहाँ पे हम कॉइल को अच्छे से और मजबूती से चिपकाने के लिए यहाँ सॉल्यूशन को बनाएंगे। और यहाँ देखिए, सॉल्यूशन हमने अच्छे से बना लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग अच्छे से इसको चिपकाने के लिए अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे देखिए, बहुत ही प्यार से और धीरे धीरे हम लोग यहाँ पे कैसे चिपकाते हैं। ये देखिए दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग कैसे यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, बहुत ही बारीक से फिनिशिंग के साथ। और दोस्तों, ये स्पीकर बनने के बाद आपको एकदम नया लगेगा कि नहीं कि ये पुराना स्पीकर है। देखिए, यहाँ पर अच्छे से सॉल्यूशन लगाने के बाद हम लोग स्पीकर पेपर को अच्छे से लगाएंगे, जिसे हम पर्दा भी कहते हैं। कुछ जगह पर्दे को अच्छे से चिपकाएंगे। फिर उसके ऊपर भी दोस्तों, क्योंकि भाई ये डीजे स्पीकर है, जब बजते हैं तो काफ़ी ज़्यादा ही झटके यहाँ पेपर पे लगते हैं, तो इसको अच्छे से चिपकाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर यहाँ पेपर के ऊपर जो पेपर उछड़े ना, उसके लिए भी यहाँ पे देखिए रबड़ लगाया जा रहा है कि अच्छे से यहाँ पे पकड़े रहे। और देखिए, रिंग को हम लोगों ने लगा दिया है, इसे रिंग कहते हैं दोस्तों। और यहाँ पे हम लोगों ने अच्छे से पलट के रख दिया कि ताकि बार अच्छे से चिपक जाए। और यहाँ पे देखिए, हमने यहाँ पे इसको निकाल दिया है। कॉइल अच्छे से एकदम बढ़िया से चिपक गया है सब कुछ। अब यहाँ पे हम लोग सोल्डिंग करेंगे। सोल्डिंग करने के लिए हमने वायर देखिए ये वाला कट किया है, जो स्पेशल स्पीकर के लिए आता है। और यहाँ पे अब हम लोग सोल्डिंग करेंगे। यहाँ पे हमने सोल्ड करने के लिए पेपर में थोड़ा थोड़ा छेद कर लिया है, जिससे कि वायर नीचे आ जाए और फिर यहाँ पे हम लोग सोल्ड कर पाएँ। वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना दोस्तों, तभी समझ में आएगा। ये देखिए हमने कैसे इस वायर, आप ये वायर नहीं है तो आप कोई भी वायर यूज़ कर सकते हो, लेकिन बेस्ट वायर यही पड़ता है स्पीकर के लिए। यहाँ पे देखिए, हम लोगों ने सोल्ड करना शुरू कर दिया है। और सोल्ड कंप्लीट होते ही दोस्तों, स्पीकर जब बन जाएगा तो हम आपको यहाँ पे बजा के भी दिखाएंगे कि कितना अच्छे से बजता है। ये देखिए दोस्तों, सोल्डिंग हो रहा है बहुत ही प्यार से फिनिशिंग के साथ। ये देखिए, एकदम मतलब लगेगा ही नहीं कि भाई ये पुराना स्पीकर है। ये देखिए हमारे हरिओम भाई साहब ने एकदम अच्छे से, मतलब भाई लगेगा ही नहीं कि आप ये पुराना वाला ही स्पीकर है या फिर। ये देखिए दोस्तों, सोल्ड हो चुका है लगभग सोल्ड कंप्लीट हो चुका है। एक वायर और बचा है। और यहाँ पर बहुत ही बारीक से, बहुत ही आराम धीरे धीरे से हमने यहाँ पे सोल्ड को कंप्लीट कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, सोल्ड कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे कैप इसका लगाएंगे। कैप लगाने के लिए भी उसमें देखिए अच्छे से हमने सॉल्यूशन को बना लिया है। और कैप इसलिए लगाया जाता है दोस्तों कि इसमें मतलब जो कचरा वगैरह हो इसके अंदर ना जाए। और यहाँ पे देखिए, हमने जो वायर जोड़ा है सोल्डिंग किया, उस पर भी सॉल्यूशन लगाया जा रहा है, क्योंकि जब स्पीकर बजते हैं, मैंने बताया ना, जब स्पीकर बजते हैं डीजे पे तो भाई बहुत तेज़ बजते हैं, इसको टूटने का या फिर निकलने का डर रहता है। इसलिए यहाँ पे भी हमने सॉल्यूशन को लगा दिया है। तो लास्ट प्रोसेस हमारा रहेगा कैप को लगाना। अब देखिए, हमने कैप पर सॉल्यूशन लगाऊँगा और कैप पे सॉल्यूशन लगाने के बाद फिर हम लोग यहाँ पे इसको लगा देंगे। और कैप लगाने के बाद दोस्तों, हम लोग यहाँ पे आप
टेस्टिंग शुरू करेंगे डीजे का, मतलब डीजे का क्या, डीजे स्पीकर का, जो आप सभी लोग सुन पाएंगे और बता पाएंगे कमेंट में कि कैसा, आप खुद बताएंगे कि कैसा आवाज़ है, कैसा साउंड है स्पीकर का। देखिए दोस्तों, हमने कैप में अच्छे से सॉल्यूशन लगा लिया है, एकदम सेंटर में बीचों बीच फिक्स किया जाएगा इसको। देखिए देखिए एकदम सेंटर पे, ना इधर ना उधर। ये देखिए दोस्तों, ये एकदम नए की तरह लग रहा है भाई, लग ही नहीं रहा है कि भाई पुराना स्पीकर था। देखिए एकदम नया स्पीकर। अब यहाँ देखिए हमने मशीन सेट किया है, अब यहाँ पर हम लोग चेक करेंगे जी। हाँ, यहाँ हमने गाना लगा दिया है, अब बजेगा। देखिए दोस्तों, बजना शुरू हो गया है। आवाज़ सुनिए, आप बस आवाज़ सुनिए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसा रहा हमारा ये प्रोसेस और कैसा रहा आवाज़, कैसा, ज़रूर बताइए। फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, यहाँ पर आप पहले स्पीकर का आवाज़ सुनिए, क्वालिटी सुनिए भाई, क्या मतलब क्या ही बज रहा है, मतलब कितना सुंदर आवाज़ है, मतलब भाई एकदम नए की तरह, एकदम लग ही नहीं रहा है कि भाई कि यहाँ पे स्पीकर रिपेयर किया गया है। जी हाँ, एकदम मस्त आवाज़ है, क्लियरिटी देखिए पहले। तो दोस्तों, आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी प्रश्न रह गया हो तो उसे कमेंट करके ज़रूर पूछना। और यहाँ पे हमारा वीडियो ख़त्म होता है, आप आके आवाज़ सुनते रहें और देखते रहें वीडियो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद यह वीडियो देखने के लिए।